गैंग ने बहुत बड़ी रॉबरी कर ली है और रॉबरी करके भागे हैं और पुलिस वालों को उनकी तलाश है। कब पकड़े जाएंगे? हेलो, मैं इंस्पेक्टर पीटर। मैं और मेरी टीम यहाँ भेस बदल कर जो बैठे हैं वो सारे पुलिस वाले हैं। हम खासी गैंग को ढूंढ रहे हैं। अगर कोई भी सस्पिशियस नजर आया तो हमें इन्फॉर्म करना। हाँ बिल्कुल। पतलू, मैं तो इस सर्दी की वजह से परेशान हूँ। वो खासी गैंग यहीं आ रही है। आज बच के जाने न पाए। पकड़ो उन्हें। सबको बहुत परेशान किया तुम लोगों ने। तुम गए काम से। अरे रुक जाओ, उन्हें अरेस्ट करना। रुक जाओ। मैंने कहा रुक जाओ। अरे भाई मुझे ही पीट दिया। कहाँ गई वो खासी गैंग? और निकल गई। आज पहली बार खासी गैंग को पब्लिक ने खूब पीटा, फिर भी वो बच के भागने में सफल हो गए। मिस्टर कॉफ कह रहे हैं कि हम लोग तो यहाँ हैं, फिर ये खासी गैंग के नाम पर कौन पिट रहा है? चेक करना होगा। ओके टॉमी बॉस। थक गया। अरे इतना खास क्यों रहे हो तुम? सुना नहीं, लोग हमें खासी गैंग वाला कह के पीट रहे थे और तुम हो कि अभी भी खांसते ही जा रहे हो। अब खांसी आ रही है तो क्या करूं पतलू? कैसे रोकूं? अरे वो देखो खासी गैंग। मारो उनको। खासी गैंग, तुम्हें तो मैं छोड़ूंगा नहीं। ये लो, मारो उन्हें। खासी गैंग, सरेंडर कर दो। अब तुम्हारे बचने की कोई उम्मीद नहीं है। हम लोग खासी गैंग नहीं है। हम अपना 20 साल के तजुर्बा में खासी गैंग को कभी देखा तक नहीं। यहाँ से बच के निकलना पड़ेगा, वरना ये हमें खासी गैंग समझ के खत्म ही कर देंगे। नीचे मैन होल का ढक्कन खोलता हूँ, सब कुछ पढ़ो। Hands up! कोई चालाकी नहीं। मैंने कसम खाई है कि जब तक खासी गैंग को पकड़ नहीं लूंगा, मैं चैन की सांस नहीं लूंगा। भागोगे बाबा। पीछा करो उनका। यस सर। लगता है तुम हमें खत्म करवा के ही छोड़ोगे। ये लो, ये बलून्स रख लो। इसके अंदर खांसना तो आवाज बाहर नहीं आएगी यारी। वो रहा बाहर जाने का रास्ता। ये बलून्स फेंको और यहाँ से जल्दी निकलो। आवाज यहाँ से आ रही है। वो रहे, वो देखो, ऊपर चढ़ रहे हैं। पकड़ो उन्हें। भागो। अरे हटो मेरे ऊपर से।
हेलो इंस्पेक्टर सर, हाँ? अरे तुम यहाँ? हमें मालूम है कि आपने कसम खा रखी है कि जब तक खासी गैंग को पकड़ नहीं लोगे तब तक चैन की सांस नहीं लोगे। हम इस समय आपके घर आपको अपनी असलियत बताने आए हैं। नो! मुझे तुम लोगों की असलियत पता है। जो भी इंस्पेक्टर तुम लोगों को पकड़ना चाहता है तुम उसे खत्म कर देते हो। सॉरी, मुझे छोड़ दो प्लीज, मुझे छोड़ अरे दो। इंस्पेक्टर सर, डरिए मत। हम चाहते हैं कि आप चैन की सांस ले ले। चैन की सांस भी ले ली। जाओ, तुम्हें माफ कर दिया। छोड़ दो, मेरा पीछा छोड़ दो प्लीज। अच्छा, हम जाते हैं। नहीं, मुझे बचाओ। अरे सर, प्लीज मुझे जाने दो, मुझे जाने दो। हाँ? दरवाजा खुला है। स्टैचू! अब सुनिए इंस्पेक्टर सर, हम लोग चोर नहीं हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए। एक स्नीजिंग गैंग आ गया है। स्नीजिंग गैंग ने तो खासी गैंग से भी बड़ा काम कर दिया है। लंदन इंटरनेशनल बैंक का पूरा सोना लेकर शहर से बाहर भाग रहे हैं। पुलिस की सारी गाड़ियां खराब कर दी हैं ताकि कोई पकड़ ना सके। सुनो, बॉस कह रहे हैं कि शहर के बाहर चलो और उन्हें पकड़कर सारा सामान छीन लो। ये इलाका हमारा है, हमारा। वो यहाँ चोरी करेंगे। अरे हट! अरे क्या बोल रहे हो? या तो बोल लो या फिर खास लो। हाँ। अरे ये कह रहे हैं कि ये चोरी का माल तुम हमें दे दो और तुम किसी दूसरे शहर निकल जाओ, वरना हम तुमको खत्म कर देंगे, खत्म। ए, हमारे बॉस की एक्टिंग कर रहे हैं? अरे भैया, मैं सचमुच खास रहा हूँ। मुझे जुकाम है और इसी वजह से हर जगह लोग हमें खांसी गैंग वाला समझ के पीट रहे हैं। लगता है ये स्नीजिंग गैंग वाला है। अरे हम कोई चोर वोर नहीं हैं। तुम लोगों को पकड़ने के लिए ये चाल चली थी हमने, ताकि मोटू बिना किसी डर के आराम से खांस सके। साथियों सुनो, बोलिए। बॉस कह रहे हैं गन निकालो और भून डालो इन सबको। पतलू, खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं जलती। जल्दी कुछ सोचो ना। आइडिया! कार में जो तुम्हारी खांसी भर के बलून्स रखे हैं ना, वो निकालो। अरे बॉस कह रहे हैं कि बलून से हमारी गन का सामना करोगे या किसी का बर्थडे सेलिब्रेट करोगे? अभी बताते हैं। You are under arrest. अब मैं चैन की सांस ले सकता हूँ।
बॉस कह रहे हैं ये क्या है? ये तुम लोगों का प्लान था ना? हाँ, ये इन लोगों का प्लान था। अब मैं आराम से खा सकता हूँ।